दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, अगर दोस्तों आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रहा है, आप कुछ भी सुन रहे हो या किसी से बात कर रहे हो, आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रहा है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सोल्व कर सकते हैं, चलिए इस वीडियो में जानते हैं। अगर दोस्तों आपके मोबाइल में बिल्कुल ही आवाज़ नहीं आ रहा है तो इस वीडियो को देखने के बाद आपका जो प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा। इसके लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में नोटिफिकेशन पैनल में आना है, ओपन करिएगा। तो यहाँ पर आपको इस तरीके से स्क्रॉल डाउन करना है। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगा डू नॉट डिस्टर्ब, या दोस्तों यहाँ पे आपको लिखा मिलेगा DNT। इसी का मतलब होता है डू नॉट डिस्टर्ब। अगर दोस्तों आपका यह सेटिंग ऑन है तो आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आएगा, तो आपको इस सेटिंग को बंद कर देना है। आपको इस पर क्लिक करके सेटिंग को बंद कर देना है। उसके बाद दोस्तों अब दोस्तों आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में आना है। तो मैं यहाँ पे मोबाइल की सेटिंग को ओपन कर लेता हूँ। मोबाइल की सेटिंग को ओपन करने के बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है, और जैसे ही आप नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन। तो यहाँ पर आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। उसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा साइलेंट या डू नॉट डिस्टर्ब, या दोस्तों हो सकता है कि यहाँ पर आपको वॉल्यूम का भी ऑप्शन यहाँ पे आपको मिलेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपको नीचे में यहाँ पे साउंड कंट्रोल यहाँ पर आपको दिखाई देगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कॉल्स रिमाइंडर नोटिफिकेशन। अगर दोस्तों आपका ये जो वॉल्यूम कंट्रोल है वो दोस्तों बंद है, इस तरीके से आपको इस सेटिंग को ऑन कर देना है। वॉल्यूम कंट्रोल को आपको बढ़ा देना है इस तरीके से, तो आपके मोबाइल में आवाज़ आने लगेगा। अगर दोस्तों आपको नीचे में एक ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं अलार्म वॉल्यूम। अगर दोस्तों ये भी सेटिंग आपका ऑफ है, बंद है वॉल्यूम कंट्रोल, तो आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आएगा। तो आपको इसको भी बढ़ा देना है, इस तरीके से आप बढ़ा दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल में आवाज़ आने लगेगा। उसके बाद आपको नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा म्यूजिक गेम्स मीडिया। अगर दोस्तों यह वॉल्यूम जो कि कंट्रोल आपका ऑफ है, बंद है, तो आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आएगा। तो आपको इस तरीके से इसको भी आपको बढ़ा देना है। बढ़ाने के बाद अब दोस्तों आपके मोबाइल में आवाज़ आने लगेगा। लेकिन दोस्तों और भी आपको ध्यान देना है कि आपका जो मोबाइल है वह साइलेंट तो नहीं है। अगर दोस्तों साइलेंट होगा तो आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आएगा, तो उसको भी आपको चेक कर लेना है। तो कैसे चेक करना है, आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑल्सो वाइब्रेट फॉर कॉल्स। अगर दोस्तों आपका जो ये सेटिंग है और दोस्तों ऑन है, तो आपको इस सेटिंग को बंद कर देना है। बंद करने के बाद आपके मोबाइल में आवाज़ आने लगेगा। बाद आपको नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं वाइब्रेट इन साइलेंट मोड। अगर दोस्तों आपका जो मोबाइल है वो साइलेंट है, तो आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आएगा। यहाँ पर आपको इस सेटिंग को बंद कर देना है। सेटिंग को बंद करने के बाद आपके मोबाइल में आवाज़ आने लगेगा। उसके बाद मैं आपको एक और सेटिंग बता देता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हो वाइब्रेट ऑन टैब। तो आपको यहाँ पे एक सेटिंग मिलेगा, तो आपको इस सेटिंग पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको बहुत सारा सेटिंग यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा। आपका जो सेटिंग है और दोस्तों ऑफ पे सेट है, तो आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आएगा। तो यहाँ पर आपको मीडियम पे सेट कर देना है। यहाँ पर आपको मीडियम पे क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ से आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपको रीसेंट ऐप से सभी आपको यहाँ से बंद कर देना है, क्लीन कर देना है, आपको हटा देना है। अपने मोबाइल को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। आपको पावर बटन को इस तरीके से प्रेस करना है। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा रीस्टार्ट या रिबूट का ऑप्शन मिलेगा। तो दोस्तों आपको अपने फ़ोन को रीस्टार्ट या रिबूट कर लेना है। एक बार आपको अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आप देखेंगे आपका जो प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा। अगर दोस्तों बाई चांस आपके मोबाइल में यह सब चीज़ करने के बाद आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रहा है, तो आपको क्या करना है, इसके लिए आपको अपने मोबाइल को सर्विस सेंटर या दोस्तों आपके आसपास में कोई भी रिपेयरिंग सेंटर होगा, तो वहाँ पर आप अपना फ़ोन ले जाइएगा और अपना प्रॉब्लम बताइएगा। तो आपके प्रॉब्लम को सोल्व कर देगा, आपके मोबाइल में आवाज़ आने लगेगा। दोस्तों मैंने आपको जो सेटिंग बताया हूँ उससे दोस्तों 100% है आपका जो प्रॉब्लम है वो दोस्तों सोल्व हो जाएगा और आपके मोबाइल में आवाज़ आने लगेगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।